Hello everyone, welcome to IFS. So in this particular video, we will be talking about the introduction part of the electrochemistry. Now see, in this lecture, we are going to study about electrolysis and conductance. So mainly we will study the basic things of the electrochemistry in this session. Okay, so let's see what we are going to cover in the session. So types of electrochemical cell, how many types are there? What are the types? That we'll see. Electrolytic cell, what is that? Faraday's law, both laws, first law as well as the second law. Conductance, what is the conductance? Then further we will study what is now specific conductance, conductivity, equivalent or molar and molar conductivity. We are going to study all these things with very basics of the electro. Chali. तो स्टार्ट करते हैं. विल स्टार्ट टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल. नाउ हाउ मेनी टाइप्स आर देयर? सो इफ आई राइट टाइप्स ऑफ सेल्स, आई राइट टाइप्स ऑफ सेल्स, आई कैन डिवाइड इनटू टू कैटेगरीज लाइक दिस. सो द फर्स्ट सेल, इट कन्वर्ट्स द इलेक्ट्रिकल एनर्जी टू केमिकल एनर्जी एंड द अदर वन विल डू द opposite, it will convert chemical energy to the electrical energy. So I can write electrical energy is getting converted into, or I can write it like this, electrical energy, okay, to chemical energy. The other type will be chemical energy to electrical energy. Now what is the difference? Difference kya hoga? Ki in this type of cell, we will be having some chemical reaction and the result of that we will get a electric energy or electrical energy. In this case, what we are doing? We are providing electrical energy and result of that, it will convert into chemical energy like that. Okay. These are called electrolytic cell. Or we can say these are voltaic cell. Different names are there. So these, where our electrical energy is converted into chemical energy, these are called electrolytic cell or voltaic cell. The other is chemical, which is converting chemical energy to electrical energy. Okay, so this will be known as the galvanic cell, and this we all have studied in from the 12th class. Okay, 12th में भी ये चीज़ें हमारे आती हैं. ठीक है, वहाँ से बेसिक हम वही पढ़ते हैं जो आपका कौन सा होता है, कॉपर सल्फेट एंड जिंक सल्फेट वाले सॉल्यूशन से हमारा जो कॉपर जिंक बनता है, गैल्वेनिक सेल का एग्जाम्पल, द बेस्ट एग्जाम्पल, द ईजिएस्ट एग्जाम्पल. ओके, सो दैट फॉल्स इन टू दिस कैटेगरी. नाउ इफ वी मूव फर्दर, तो दिस इज, आई हैव शोन हियर बोथ टाइप ऑफ सेल्स, galvanic cell as well as the electrolytic cell. Just give me a minute. Okay, so let's see what is the difference. We can see here ki in the galvanic cell you can see electrolyte, positive, negative, cathode and anode are present. Okay, and the chemical energy, देखें यहाँ पे केमिकल एनर्जी इज गेटिंग चेंज इन द इलेक्ट्रिकल एनर्जी एंड यू कैन सी द बल्ब इज लाइटिंग हियर. इन द अदर केस व्हाट इज हैपनिंग इन द इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, वी आर प्रोवाइडिंग द इलेक्ट्रिकल एनर्जी फ्रॉम हियर एंड रिजल्टेंट वी आर गेटिंग द केमिकल एनर्जी. ओके, नाउ व्हाट इज द डिफरेंस, वी कैन रीड इट हियर. एनर्जी रिलीज्ड बाय स्पॉन्टेनियस रिडॉक्स रिएक्शन इज कन्वर्टेड टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. नाउ व्हाट इज रिडॉक्स रिएक्शन? सो वी विल बी हैविंग ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, बोथ प्रोसेस प्रेजेंट हियर.
एंड इट विल बी कन्वर्टेड इनटू द इलेक्ट्रिकल एनर्जी. तो रिडॉक्स रिएक्शन कौन से होंगे, वही आपका ऑक्सीडेशन होगा. एक जो आपका है, वन इलेक्ट्रॉन विल हैव ऑक्सीडेशन, द अदर वन विल हैव रिडक्शन. ठीक है, यहाँ देखें ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन यहाँ पे शो की गई. अब ये सारी चीज़ें हम जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे दैट विल कम इन दी सीन. ऑक्सीडेशन इफ इट इज हैपनिंग इलेक्ट्रॉन इज गेटिंग रिमूव्ड, इफ रिडक्शन इज हैपनिंग इलेक्ट्रॉन गेटिंग एडेड और इलेक्ट्रॉन इज बीइंग कंज्यूम्ड. नाउ सी ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन में क्या हो रहा है, कोई भी आपका वाई है इट इज कन्वर्टिंग इंटू द आयन. ओके, एंड इलेक्ट्रॉन जो है हमारा, नया इलेक्ट्रॉन हमें मिल रहा है. दिस इज द प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन. इन केस ऑफ रिडक्शन यहाँ पे देखें इट इज कंज्यूमिंग वन इलेक्ट्रॉन एंड इट इज कन्वर्टिंग इनटू द कैटायन. दिस इज एन कन्वर्टिंग इनटू द एनायन. ओके, सो फ्रॉम द ऑक्सीडेशन प्रोसेस वी आर गेटिंग एन कैटायन हियर एंड रिडक्शन प्रोसेस वी आर गेटिंग एन एनायन. ओके, सो बेसिकली ऑक्सीडेशन इज रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड रिडक्शन इज एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो गैल्वेनिक सेल की ओवरऑल रिएक्शन आपकी क्या हो रही है, जो यहाँ पे लिखी हुई है. जस्ट अ सेकेंड, मे बी इट इज नॉट विजिबल. या नाउ इट इज विजिबल. ओके, इफ यू मूव टू द राइट साइड, यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि इट इज थिंग्स आर सेम. जस्ट आपको क्या यहाँ पे जो है ध्यान रखना है, पॉइंट आउट करना क्या है चीज़ें, कि इलेक्ट्रोलाइट इज सेम, everything is same, anode and cathode will be present, everything will be same, it is just now energy is provided from the outside. यहाँ पे chemical से हमारी electrical energy बन रही थी, यहाँ पे electrical energy is converted into the chemical energy. Now see, यहाँ पे क्या होगा, electrical energy is used to drive non-spontaneous redox reaction. The other thing is, इन द गैल्वेनिक सेल आपका क्या हो रहा है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन इज टेकिंग प्लेस. इन द केस ऑफ इलेक्ट्रोलाइटिक सेल इट इज़ अ नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, सो दैट्स वाई वी हैव टू प्रोवाइड एनर्जी फ्रॉम आउटसाइड एंड वी नीड टू मेक इट स्पॉन्टेनियस. ओके, सो यहाँ पे देखें यहाँ का प्रोसेस आपका स्पॉन्टेनियस था, तो यहाँ पे जी की वैल्यू क्या है, लेस देन जीरो. जी इज नथिंग बट योर गिब्स फ्री एनर्जी, इट इज नेगेटिव. And if it is negative, your process will be spontaneous. In the case of electrolytic cell, you can see G is greater than zero. It means it is a non-spontaneous process. Okay? So, basically this was the difference between galvanic cell and electrolytic cell. Okay? ये रहा आपका electrolytic cell. आगे चलते हैं. Next thing is, we will study फैराडेज फर्स्ट लॉ, फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस. अब इलेक्ट्रोलाइसिस का मतलब सभी को पता होगा भाई. इलेक्ट्रोलाइसिस का अगर हम एक बार देख लें तो इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन्स के एडिशन और रिमूवल के प्रोसेसेस जो हो रहे हैं वही आपकी इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस है. एक्स जो है अगर इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया, इट विल कन्वर्ट इन टू दी कैटायन, सॉरी एनायन. ठीक है, और यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, रिडक्शन. सिमिलरली सपोज वाई, इट इज गेटिंग कन्वर्टेड इनटू वाई प्लस एंड इट इज रिमूविंग वन इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीडेशन. ठीक है, तो अब यहां से क्या हो रहा है, ओवरऑल रिएक्शन हम देखेंगे. एक चीज इलेक्ट्रॉन निकाल रही है, एक चीज. अब हो क्या रहा है, ये इलेक्ट्रॉन इसने लिया और ये कन्वर्ट हो गया x माइनस में. सिमिलरली y कन्वर्ट हो गया y प्लस में. सम नई हमें जो है कुछ नई चीज वहां पे देखने मिलेगी. ठीक है, अब यहां पे देखें फैराडेज फर्स्ट लॉ. तो इलेक्ट्रोलाइसिस के लॉज जो हैं वो किसने दिए थे, फैराडे साइंटिस्ट था, उसने हमें फैराडे जो है लॉ दिए थे. यहां पे देखें एक बार,
सो सी, फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस, फर्स्ट लॉ अगर हम देखें, अमाउंट ऑफ एनी सब्सटेंस लिबरेटेड और डिपॉजिटेड ऑन एन इलेक्ट्रोड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पास थ्रू द सॉल्यूशन। ठीक है, हाँ, आप एक चीज और देख लें यहाँ पे, इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस एक्चुअल में क्या है कि सपोज आई हैव अ सेल, जस्ट सी दिस, दैट आई हैव अ सेल हियर। ठीक है, एक आपका क्या होगा, कैथोड होगा, और एक आपका क्या होगा, एनोड होगा। ठीक, कुछ यहाँ पे कुछ होगा इस तरीके से, आई एम जस्ट शोइंग यू अ रफ आइडिया। ठीक है, तो सपोज यहाँ पे क्या है, दिस इज कैथोड एंड वी आर टॉकिंग अबाउट द इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। दिस इज कैथोड, सपोज दिस इज नेगेटिव, दिस इज पॉजिटिव, दिस इज एनोड, एनोडिक साइड एंड कैथोडिक साइड। ऑलवेज रिमेंबर, एनोड पे क्या होगा आपका, ऑक्सीडेशन विल टेक प्लेस एट द एनोड। एनोड पे ऑक्सीडेशन होगा, कैथोड पे क्या होगा, रिडक्शन। ठीक है, कैथोड पे रिडक्शन होगा, एनोड पे ऑक्सीडेशन होगा। यहां पे सम सॉल्ट विल बी प्रेजेंट, इलेक्ट्रोलाइट। ठीक है, सम इलेक्ट्रोलाइट, तो बेसिकली यहां से इट विल अट्रैक्ट टू द कैटायंस, इट विल अट्रैक्ट टू द इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो यहां पे देख लेते हैं आगे, ये छोटी सी छोटी चीजें थी। ठीक है, जैसे अगर ये एनायन है, यहां पे नेगेटिव चार्ज है, तो यहां पे आपको कुछ इस तरीके की चीजें देखने को मिलेंगी, और यहां पे अगर ये है, यहां पे यू कैन सी द चार्ज सेपरेशन हैपनिंग बिटवीन द इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। ठीक है, ये पूरा, अब ये कहां से आ रहे हैं, ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव आए हैं, कहां से प्रेजेंट है, हमारे इलेक्ट्रोलाइट से हमारे आ रहे हैं। ठीक है, अब चलिए हम पढ़ते हैं। तो इसका मीनिंग यही था, लिबरेटेड और डिपॉजिटेड मतलब यही है कि सपोज मैं बोल रही हूँ कि कैथोड पे आपके कैटायन जो है इस नेगेटिव चार्ज से हम बोल सकते हैं मर्ज होके सम डिपोजिशन विल टेक प्लेस हियर सपोज, तो वही यहाँ पे बोला जा रहा है कि अमाउंट ऑफ एनी सब्सटेंस लिबरेटेड और डिपोजिटेड ऑन एन इलेक्ट्रोड, ठीक है, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पास थ्रू। अब सबको पता है कि हमने इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से पास की है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि अमाउंट, सपोज W अमाउंट है, W ग्राम हम ले सकते हैं। ठीक है, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू दी, वी कैन से क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और वी कैन से दी चार्ज। हाउ मच हम बोल सकते हैं, व्हाट इज द क्वांटिटी ऑफ चार्ज इज गेटिंग पास्ड फ्रॉम दैट सॉल्यूशन। ठीक है, तो वी कैन राइट इट लाइक दिस, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू Q और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द करंट, अगर हम लिखते हैं यहाँ पर। ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी यहीं पे लेके आते हैं अभी। अब हमें पता है, वी कैन राइट इट लाइक दिस, Q इज इक्वल्स टू IT होता है, Q आपका क्या है, चार्ज है। ठीक है, और W आपका क्या है, जो मास डिपॉजिट हुआ है, अमाउंट मास डिपॉजिटेड एट द इलेक्ट्रोड। मास डिपॉजिटेड एट द इलेक्ट्रोड आपका ये हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा आई टी। अब आई यहाँ पे क्या है, आई हो जाएगी आपकी करंट। एज वी नो, हमने छोटे क्लासेस में पढ़ा है, आपका क्यू इज इक्वल्स टू आई टी होता है। ठीक है, चार्ज इज नथिंग बट द मल्टीप्लीकेशन ऑफ करंट एंड द टाइम, जितने टाइम हमने वहाँ से चार्ज को पास किया है। ठीक है, आगे देखें। Now we know that जब भी proportionality का sign हटेगा, there comes a constant, okay? So यहाँ पे क्या आ जाएगा, W is equals to Z I T, और ये हमारा favorite formula बन जाएगा, first law of the electrolysis। ठीक है, okay, चलिए अब आगे देखें। यहाँ पे Z क्या है, Z को भी तो देखना पड़ेगा, तो Z आपका क्या है, electrochemical equivalent, Z is nothing but, you can write it here,
इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। ठीक है, अब इस इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट की वैल्यू कैसे निकलती है भाई, हमें पता चल जाएगा चार्ज कितना है, कितने टाइम के लिए, या हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसको जा रही है चार्ज कितने टाइम के लिए करंट जा रही है, तो देखते हैं जेड कहाँ से आएगा आपका। ठीक है, इक्विवेलेंट वेट, अगर हम इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट है तो सबसे पहले यहाँ पे देखें, न्यू थिंग इज इक्विवेलेंट वेट। इफ आई टॉक अबाउट इक्विवेलेंट वेट, इट विल बी नोन एज एम बाई, आपका क्या आ जाएगा, एन एफ, एंड इट इज नथिंग बट दी चार्ज। जो भी आपके कैटायन एनायन पे चार्ज प्रेजेंट है, ये वही चीज हो जाएगी। ठीक है, इसी को हमने क्या लिखा है, जेड, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट या इक्विवेलेंट वेट। क्या लिखेंगे हम, जेड इज नथिंग बट एटॉमिक मास, एटॉमिक मास ऑफ दैट सब्सटेंस डिवाइडेड बाय दी वैलेंसी फैक्टर, और हम इसे क्या भी बोल देते हैं कभी कभी, एक्स फैक्टर भी हम इसे बोल देते हैं। सो दिस इज द डेफिनेशन, और वी कैन से दिस इज द फॉर्मूला ऑफ द इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट वेट। ठीक है, अब यहां देखो, तो यहां पे क्या लिख देंगे हम, एन एफ। ठीक, अब देखना, जेड इज इक्वल्स टू एम बाय एन एफ। अब यहां ध्यान दें, एफ क्या है, एफ आपका जो है चार्ज की यूनिट है, किसमें, फेराडे में, फेराडे इज इक्वल्स टू चार्ज ऑफ 1 मोल इलेक्ट्रॉन। सो बेसिकली एफ इज यूज्ड बिकॉज वी आर टेकिंग दी बोल सकते हैं मोलार क्वांटिटीज, तो किसी भी चीज को मोलार अगर हमें चार्ज का पता करना है तो हमें उसे किससे डिवाइड कर देना पड़ता है, उसे हम डिवाइड कर देंगे आपके फेराडे से। एक फेराडे कितना होता है, 1 फेराडे इज इक्वल टू चार्ज ऑफ दी 1 मोल इलेक्ट्रॉन। 1 मोल, 1 इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, ठीक है, ये देखें हम लिख सकते हैं चार्ज ऑन 1 इलेक्ट्रॉन। अब ये सारी चीजें हमें बाद में कंफ्यूज कर देती हैं, तो प्लीज पे अटेंशन टू दिस। चार्ज ऑफ 1 इलेक्ट्रॉन इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम। ठीक है, और चीजें लिख सकते हैं, फेराडे कितना हो जाएगा, तो यहां से लिख देंगे 1 फेराडे और कूलम में कितना रिलेशन होगा, तो 96500, लगभग मोटा मोटा इस दी बोल सकते हैं हम 96500, दिस इज नॉट द एग्जैक्ट वैल्यू बट स्टैंडर्ड यही कंसिडर की जाती है सब जगह, कूलम पर मोल। ठीक है, मोल इन्वर्स आ गया, मतलब वही है, फेराडे में 1 मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज इतना क्या होता है, 96500 कूलम पर मोल। ठीक है, ध्यान रखें, छोटी छोटी चीजें जो है उनको थोड़ा सा नोट करते हुए चलेंगे, जैसे क्यू इज इक्वल्स टू आई टी हमने देखा था, कई कभी कभी हम जो है, फिजिकल केमिस्ट्री इज ऑल अबाउट यूनिट्स, ठीक है, तो यूनिट्स में हम जो है चक्कर खा जाते हैं। सो आपकी जो ये है क्यू क्या है, चार्ज की यूनिट है, क्यू इज द यूनिट ऑफ चार्ज, तो इसको हम बोल देंगे कूलम। इन जनरल हम क्या पढ़ते हैं, कूलम। आई आपका क्या हो जाएगा, करंट, करंट की यूनिट हम लगभग लगभग क्या हमेशा क्या लेते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम एम्पियर लेते हैं, और टाइम को हम कुछ भी ले सकते हैं भाई, टाइम को मिनट ले ले सकते हैं, सेकंड भी ले सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें कभी कभी हमें, अगर इफ वी नीड टू कन्वर्ट थिंग्स फ्रॉम 1 यूनिट टू द अदर यूनिट, यू नीड टू रिमेंबर ऑल दीज कनेक्शंस। ओके, सो जस्ट कीप दीज थिंग्स इन द माइंड। चलिए, ये हो गया आपका। अब सपोज ओके, सो ये आपका फर्स्ट लॉ था। अब फर्स्ट लॉ का एग्जाम्पल हम थोड़ा बाद में लेंगे, उसके पहले हम दे देते लिख लेते हैं कि आपका सेकंड लॉ क्या कहता है। फैराडे का फर्स्ट लॉ इज अबाउट द
मास ऑफ सब्सटेंस डिपोजिटेड, कि कितना सब्सटेंस आपका डिपोजिट होगा अगर हम कोई जो है केमिकल इक्वेशन अगर फॉलो कर रहे हैं, और वी कैन से कि केमिकल इक्वेशन इज टेकिंग प्लेस, ठीक है, तो यहाँ पे कितना चार्ज डिपोजिट होता है. सेकेंड लॉ, वॉट इट टेल्स अबाउट, इट टेल्स अबाउट दी प्रोपोर्शनैलिटी ऑफ थिंग्स. वी कैन रीड इट हियर, जस्ट से फैराडेज लॉ. सेकेंड लॉ क्या आ जाएगा, इफ सेम अमाउंट ऑफ करंट इज पास थ्रू डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन. समझेंगे ध्यान से, सेम अमाउंट ऑफ करंट मतलब आपकी आई जो थी वो सेम है, पास थ्रू द डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन. इट मीन्स आई एम सेइंग आई हैव दिस एंड दिस, टू डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस आई हैव, दिस इज द फर्स्ट एंड दिस इज द, ठीक है. सपोज यहां पे सब्सटेंस दूसरा है, कॉमन चीज क्या है, कॉमन चीज है हमारी करंट, तो सेम अमाउंट ऑफ करंट यहां से पास हो रही है. द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस लिबरेटेड और डिपोजिटेड एट द इलेक्ट्रोड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इक्विवेलेंट वेट ऑफ द सॉल्यूट्स, ठीक है. यहां पे आपका सॉल्यूट ए हो गया सपोज, यहां हो गया आपका सॉल्यूट बी, ओके. ये वही चीजें आ गई जो भी है, ठीक है, एनोड कैथोड हो जाएंगे यहाँ पे. तो क्या बोल रहा है, अगर हमारे पास में आई जो है दोनों केस में क्या है, सेम सेम अमाउंट ऑफ करंट इज पास थ्रू दी डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, तो डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन हो गए, ए और बी डिफरेंट सॉल्यूशंस हैं. देन द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस लिबरेटेड, सपोज ए में आपका कुछ अमाउंट लिबरेट हो रहा है और बी में हम हमारा, सपोज यहाँ पे अमाउंट लिबरेटेड हो गया वन और यहाँ हो गया टू, ठीक है, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इक्विवेलेंट वेट ऑफ द सॉल्यूट्स. तो इक्विवेलेंट वेट के क्या हो जाएगा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा. अब देखो यहाँ पे कैसे होगा, देखें क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है इट इज टेलिंग नथिंग बट डब्ल्यू इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू दी जेड. डब्ल्यू क्या है हमारा, अमाउंट डिपोजिटेड, और जेड क्या है आपका, इक्विवेलेंट वेट ऑफ दी सॉल्यूट, ठीक है, जेड आपका क्या है, इक्विवेलेंट वेट, ठीक. चलिए अमाउंट ऑफ सब्सटेंस लिबरेटेड क्या है आपकी, डब्ल्यू, ठीक है. तो देखो अब ये तो आपका रूल है, अब इसको एप्लीकेबल कैसे किया जाएगा, या हम बोले कि एप्लीकेशन क्या है इसका, किस तरीके से हम कहेंगे कि क्वेश्चंस अगर हमें दिया जाए, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें कहाँ पे अप्लाई करनी है भाई, न्यूमेरिकल्स पे. तो क्वेश्चंस अगर दिए जाएं तो हाउ वी विल अप्लाई दीज फॉर्मूलाज, सपोज इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जेड, ओके, सो वी कैन राइट डब्ल्यू वन अपॉन, और वी कैन से लाइक दिस, ओके, डब्ल्यू वन अपॉन डब्ल्यू टू विल बी इक्वल टू जेड वन अपॉन जेड टू. बेसिकली ये फॉर्मूला है जो हम यूज करते हैं फॉर डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स. ठीक है, डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स सेम करंट, ओके. सो ये हो जाएगा आपका. अब देखो यहाँ से कनेक्शन देखो, W इक्वल्स टू जेड आई टी पढ़ा था क्या हमने भाई, आया कहाँ से ये. हाँ, अगर हम ये समझना चाहें कि ये इजाद कहाँ से हुआ, फ्रॉम वेयर दिस केम, सो आई कैन जस्ट राइट इट लाइक दिस, सपोज W इज इक्वल्स टू जेड आई टी, इट वॉज नथिंग बट दी करंट इज पासिंग. तो हम बोलेंगे कि सेम टाइम के लिए, सेम टाइम के लिए सेम करंट पास किया अगर हमने, ठीक है, तो आपका ये क्या हो जाता है, बिकॉज ये आपकी चीज क्या बन जाती है, दिस बिकम्स कॉन्स्टेंट. इफ दिस इज बिकमिंग कॉन्स्टेंट देन डब्ल्यू वुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जेड. सो दिस इज द सेकेंड लॉ ऑफ द फैराडे, ठीक है. नाउ इफ आई टॉक अबाउट द कंडक्टेंस थिंग, देखें नेक्स्ट थिंग इज कंडक्टेंस.
तो कंडक्टेंस क्या है? सबसे तो पहले हम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंडक्टेंस? कंडक्टेंस इज नथिंग बट दी फ्लो फ्लो ऑफ करंट, ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट, कि आपकी करंट जो है हाउ इजीली और एट व्हाट बोल सकते हैं हम स्टेट इट इज गेटिंग पास्ट. ठीक है, तो देखें क्या कहा जाएगा यहाँ पे. देखें, इट इज नथिंग बट ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट. ईज ऑफ फ्लो ऑफ करंट, या फिर हम इसे क्या भी बोल सकते हैं भाई, रेसिस्टेंस का अपोजिट क्या हो जाएगा आपका? रेसिप्रोकल ऑफ, और रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस. अब यहां देखें थोड़ा सा, प्लीज पे अटेंशन हियर. इफ वी वॉन्ट टू रीड अबाउट द कंडक्टेंस, वी नीड टू नो वॉट इज रेजिस्टेंस ऑल्सो. ठीक है, सो इन द 10th 11th 12th क्लास वी हैव रेड अबाउट ओम्स लॉ. तो दैट ओम्स लॉ कम इन टू द पिक्चर हियर. वॉट इज ओम्स लॉ? इट टेल्स अबाउट द कनेक्शन बिटवीन द, आपका क्या हो जाएगा, वोल्टेज एंड द रेसिस्टेंट. वी इज इक्वल्स टू आई आर. ठीक है, तो ये आपका क्या है, वोल्टेज. बेसिक से पढ़ेंगे बहुत. ये हमारी क्या है, करंट, एंड दिस इज द रेसिस्टेंस. ठीक है, सो वी इज इक्वल्स टू आई आर हो गया, ये आपको ध्यान में रखना है. तो यहां से मैं क्या निकालूंगी, रेजिस्टेंस इक्वल्स टू नथिंग बट वी अपॉन आई. अब देखें आप, छोटे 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 2 मार्क क्वेश्चंस आ जाते हैं, उसके लिए देखें यूनिट्स. इफ आई प्ले विद यूनिट्स यू कैन टेक इट आउट. वोल्टेज का यूनिट आपका क्या हो जाएगा, वोल्ट, और इसका हो जाएगा आपका, करंट का हो जाएगा एम्पियर. तो देखिए रेजिस्टेंस की यूनिट क्या निकल के आएगी, रेजिस्टेंस की यूनिट आपकी निकल के आएगी वोल्ट पर एम्पियर, एंड दैट इज ओनली नोन एज दी ओम. ओम जो हम बुलाते हैं उसे, देखें यहाँ से, इट इज नथिंग बट वोल्ट एम्पियर इनवर्स, एंड दिस ओनली नोन एज योर ओम, या हम इसको क्या भी बोल देते हैं. ठीक है, तो दिस दिस इज दी ओम्स लॉ. रेजिस्टेंस के बारे में हमने यहाँ से पता किया है. ठीक है, क्योंकि ये हमें आगे काम आएगा. चलिए अब देखो यहां से काम की बात क्या है, कि ये जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये जो रेजिस्टेंस आपका है, इफ आई से आई हैव अ वायर लाइक दिस, ठीक है, इस वायर की लेंथ सपोज एल है, ठीक है, ये इसका एरिया हो जाएगा. ठीक है, ये जो दिख रहा है आपको, दिस इज द एरिया. तो यहां से क्या लिख सकते हैं हम, कि रेजिस्टेंस जो है इट विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द वायर, और लेंथ ऑफ द सब्सटेंट जहां से हम क्या कर रहे हैं, करंट पास थ्रो कर रहे हैं. ठीक है, तो क्या कहेंगे हम यहाँ से, हम कहेंगे आर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल. जितनी ज्यादा लेंथ हमारी होगी, रेजिस्टेंस उतना ही ज्यादा होगा मेटल का. ठीक है, जो भी हम लेते हैं यहाँ पे, वॉट एवर मेटल, विच एवर मेटल वी आर टेकिंग, इफ द लेंथ इज हाई योर रेजिस्टेंस विल बी हाई. अदर थिंग इज दिस आर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द क्रॉस सेक्शनल एरिया ए. ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे, अब हम वायर की बात कर रहे हैं, लेकिन हम इलेक्ट्रोलाइटिक सेल्स की अगर बात करें, इफ यू टॉक अबाउट देम, वी यूज इलेक्ट्रोड्स, सो वी कैन राइट इट लेंथ ऑफ इलेक्ट्रोड और डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड. यहाँ पे एल क्या हो जाएगी, इफ यू टॉक इन टर्म्स ऑफ द सेल, लेंथ ऑफ इलेक्ट्रोड, और वी कैन राइट द डिस्टेंस, जो हमारे ये चीज होती है, ध्यान रखें ये जो चीज होती है, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है, दिस वी आर टॉकिंग अबाउट. ठीक है, लेंथ ऑफ इलेक्ट्रोड और
distance between electrons. ये हो जाएगा. इसके बाद अगर इफ इफ आई टॉक अबाउट द ए, ए इज नथिंग बट द क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द इलेक्ट्रॉन. कंबाइंडली ये दोनों चीजें मिलके आप फिर वही बनाती हैं आपका. इफ यू रिमेंबर यू हैव स्टडीज दिस, रो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल बाय ए हो जाएगा. अब यहाँ से मैं क्या लिख सकती हूँ, अब जब भी प्रोपोर्शनलिटी हटेगी, ईच एंड एवरी टाइम प्रोपोर्शनलिटी, इफ यू रिमूव द प्रोपोर्शनलिटी देयर कम्स अ कॉन्स्टेंट, दैट कॉन्स्टेंट इज रो. अब ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मूला आ गया है रेजिस्टेंस का, आर इक्वल्स टू रो एल बाय ए. ये सारे फॉर्मूले, आई एम टेलिंग ऑल दिस फॉर्मूलाज बिकॉज इन द क्वेश्चन ही डायरेक्टली ही वोंट गिव द रेजिस्टेंस. इफ डायरेक्टली डजेंट गिव द रेजिस्टेंस, हमें ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए. इफ़ ही हैज़ गिवन द लेंथ ऑफ द इलेक्ट्रोड, एरिया ऑफ इलेक्ट्रोड, तो ये पता होना चाहिए कैसे हम निकाल लेंगे इसको. ठीक है, यहाँ देखें रो क्या हो जाएगा, रो ये आपका हो जाएगा स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी. क्या लिखेंगे, अब एक चीज यहां पे ध्यान रखना, पे अटेंशन, जस्ट रिमेंबर वन थिंग, दीज स्पेसिफिक थिंग्स कम्स फ्रॉम वेयर. हम जब कांस्टेंट हटाते हैं, एंड इफ आई लेट्स से इफ आई पुट द लेंथ यूनिटी एंड आई पुट द एरिया ऑल्सो यूनिटी, दोनों की वैल्यू अगर एक एक हो जाए, सपोज मेरे पास में 1 सेंटीमीटर लेंथ है एंड आई हैव द क्रॉस सेक्शनल एरिया 1 सेंटीमीटर स्क्वेयर. ओके, अगर दोनों चीज़ें एक एक हो जाएगी तो जो आपका रेजिस्टेंस है वही आपका क्या बन जाएगा, स्पेसिफिक, या हम बोलते हैं जो रो की वैल्यू है वही आपकी आर की वैल्यू होगी. तो आई कैन से कि ये चीज़ आपकी सेम हो जाएगी जब हमारे पास में यूनिटी चीज़ है, और यूनिटी जब हम यहाँ पे इस तरीके की चीज़ यूज़ करते हैं तब वहाँ पे स्पेसिफिक वर्ड आपका जो है यूज में आ जाता है. ठीक है, चलिए तो देखिए एक बार. चलिए देखते हैं यहाँ पे, अब इस रो के बारे में थोड़ा सा देखें, आर इज इक्वल्स टू रो एल बाय ए है, तो आप रो को अगर निकालें क्या जाएगा, आई आर ए बाय एल. रो की यूनिट निकालने की चर्चा यहाँ पे हो रही है. हमें पता है ओम है रेजिस्टेंस का यूनिट, एरिया का यूनिट आपका क्या हो जाएगा, सपोज मैंने लिया स्टैंडर्ड अगर हम ले तो मीटर स्क्वायर, और लेंथ की यूनिट हो जाएगी, ये क्या आएगा आपका ओम इनटू मीटर. तो ध्यान रखें ये आपका क्या हो जाएगा, यूनिट, यूनिट ऑफ रो क्या हो गया, ओम इनटू मीटर. और अगर हमने सेंटीमीटर में लिए चीज़ें तो ओम इंटू सेंटीमीटर भी आ सकता है. ध्यान रखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वी विल मूव फर्दर, जैसा क्वेश्चन कहेगा वैसा वैसा हम करते चलेंगे. ठीक है, आगे चलते हैं और चीज़ें देखें थोड़ा सा. ये चीज़ आप लिख भी सकते हो एक बार, जो मैंने अभी आपको बोली कि आर इज इक्वल्स टू रो एल बाय ए है इफ माई लेंथ इज 1 मीटर एंड एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया इज 1 मीटर स्क्वेयर, देन आर विल बी इक्वल टू रो. तो हम क्या लिख सकते हैं, रो की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, रो की डेफिनेशन जाएगी इट इज नथिंग बट द रेजिस्टेंस व्हेन इलेक्ट्रोड्स आर 1 मीटर फार अपार्ट एंड देयर क्रॉस सेक्शनल एरिया इज 1 मीटर स्क्वेयर, यूनिटी अगर है तो. ठीक है, तो लिख सकते हैं रो इज नथिंग बट द, इट इज द रेजिस्टेंस व्हेन इलेक्ट्रोड्स आर 1 मीटर अपार्ट फ्रॉम ईच अदर, मतलब उनके बीच का डिफरेंस कितना हो, डिस्टेंस उनके बीच में कितनी हो, 1 मीटर अपार्ट, एंड क्रॉस सेक्शनल एरिया
ऑफ ईच इलेक्ट्रोड इज 1 मीटर स्क्वेयर। ठीक है, ये आपका हो गया रेजिस्टेंस एंड स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोल सकते हैं हम, रेजिस्टिविटी जिसे हमने बोला है। अब ध्यान रखो, ठीक है, पढ़ हम क्या रहे थे, स्टार्ट हमने कहाँ किया था, कंडक्टेंस, व्हाट इज कंडक्टेंस। सो कंडक्टेंस पे आते हैं इसके बाद। देखिए रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस मैंने बोला था, ध्यान दें। इफ नाउ इफ आई टॉक अबाउट द रेजिस्टेंस कंडक्ट सॉरी कंडक्टेंस इट इज रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस। ठीक है, रेसिप्रोकल का रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल अगर है सो वी कैन राइट जी। अब कंडक्टेंस का जो है नोटेशन क्या हो जाएगा, जी इज इक्वल्स टू 1/r। अब अगर ये फॉर्मूला आ गया है सो कैन आई राइट द यूनिट ऑफ द कंडक्टेंस। बहुत छोटी छोटी चीजें, 2 मार्क क्वेश्चन दे कैन आस्क व्हाट इज द यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस, व्हाट इज द यूनिट ऑफ कंडक्टेंस। सो इफ आई टॉक अबाउट यूनिट क्या लिख सकते हैं, 1/ohm, दैट मीन्स ओम इनवर्स, या फिर हमको क्या भी बोलते हैं इसको, ओम इनवर्स, और इसे ये भी लिखा जाता है। ठीक है, ये तीनों आपके किसके यूनिट्स हो जाएंगे, यूनिट्स ऑफ कंडक्टेंस। क्लियर, देखिए अब एक चीज और ध्यान दें, इन्हीं चीजों को कंबाइंडली मिला के हम क्या बोल देते हैं, सीमन। ठीक है, स्मॉल एस से डिनोट करते हैं, ओम इनवर्स सीमन, ये हो जाएगा इसका यूनिट। ध्यान रखें जी का यूनिट, या तो अगर वो आपसे ओम के टर्म से पूछे तो ओम इनवर्स, और अगर आपको डायरेक्टली पूछ लिया जाए तो सीमन। क्लियर, चलिए अब जैसे हमने रेजिस्टेंस के साथ क्या पढ़ा था, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, वैसे ही कंडक्टेंस के साथ हम क्या पढ़ सकते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को हमने क्या बोला था, रेजिस्टिविटी। सिमिलरली वी हैव अ वर्ड और वी हैव अ नेक्स्ट बोल सकते हैं, नेक्स्ट एंटिटी विच इज स्पेसिफिक कंडक्टेंस, एंड स्पेसिफिक कंडक्टेंस इज ऑल्सो नोन एज कंडक्टिविटी। ठीक है, तो वो क्या है देखो, If I talk about specific conductance, which is also known as conductivity, we will further study the applications also. Just right now I'm telling you the theory. Okay, so specific conductance or conductivity, if I talk about, notation is known as like this, kappa. ठीक है, हमने specific resistance को बोला था 1/r, तो specific conductance को क्या हम 1/g बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, हाँ या ना। ठीक है, अब आप यहां पे देखें, हम इसको कुछ इस तरीके से देखेंगे कि R इज इक्वल्स टू आपका था रो L बाय A। ठीक है, अब देखो यहां से हम बोल रहे हैं 1/r, इसे क्या बोल रहे हैं हम, 1/r, तो देखो सॉरी 1/r नहीं, r ये है, यहां से देखते हैं जी निकालना है ना हमें, 1/r इज इक्वल्स टू 1/r 1/rho इंटू ए बाय एल। अब इसी को हमने क्या बोला था जी, इसका जो है अपोजिट हो जाएगा रेसिप्रोकल, ये स्पेसिफिक कंडक्टेंस आपकी किसका रेसिप्रोकल होगा, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल होगा, 1/r = 1/ρ a / l।
इसको हमने लिख दिया जी, और ये हो गया आपका इंटू ए बाय एल। तो आप देखिए कप्पा का फॉर्मूला हमारे पास में निकल के आता है, विच इज स्पेसिफिक कंडक्टेंस, इट इज नथिंग बट 1/r इंटू एल बाय ए, और वी कैन राइट जी इंटू एल बाय ए। वी नीड टू रिमेंबर दीज टू फॉर्मूलाज। दीज आर इम्पॉर्टेंट। अगर डायरेक्ट आपको कंडक्टेंस दिए तो इस फॉर्मूले से निकालेंगे, और अगर हमें रेजिस्टेंस गिवन है तो हम ऊपर वाला फॉर्मूला यूज़ करें। ठीक है, ये चीज़ें हो गई। अब आप देखें कि इसकी वी विल टॉक अबाउट द यूनिट ऑफ योर स्पेसिफिक कंडक्टेंस। स्पेसिफिक कंडक्टेंस का यूनिट कैसे निकलेगा, तो ध्यान दें हम लिख सकते हैं यूनिट इफ आई टॉक अबाउट। क्या लिखा था हमने, कप्पा इज इक्वल्स टू 1/r। बहुत बेसिक से जाएंगे, हवा से उठा के हमें यूनिट्स नहीं लिखनी है, सबसे सिंपल फॉर्मूला जो होगा दैट यू रिमेम्बर एंड देन वी विल मूव फर्दर। नाउ टेल मी, 1/r आपका ओम इनवर्स हो जाएगा, करेक्ट। एल आपका क्या है, लेंथ है, और ये आपका एरिया है, क्या हो गया ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। कप्पा की यूनिट क्या हो गई आपकी, ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। क्या हम इसी ओम इनवर्स को सीमन लिख रहे थे अभी, देखें यहाँ पे, ठीक है, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ से, और वी कैन राइट इट सीमन मीटर इनवर्स, और वी कैन राइट इट लाइक दिस ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, इफ द वैल्यूज आर गिवन इन द सेंटीमीटर, और वी कैन राइट इट सीमन सेंटीमीटर इनवर्स। अब आपको क्वेश्चंस जो है न्यूमेरिकल्स में वी विल सी बोथ ऑफ दीज यूनिट्स, सो डोंट गेट कंफ्यूज एट ऑल। यू जस्ट नीड टू रिमेंबर इफ दे हैव गिवन मीटर और इफ दे हैव गिवन सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है, बिकॉज इनकी वजह से यू कैन गेट इन ट्रबल इफ यू डोंट पे अटेंशन टू दीज थिंग्स। ठीक है, ध्यान देना, मीटर इनवर्स कहाँ दिया है, सेंटीमीटर इनवर्स कहाँ कहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, तो सीमन सेंटीमीटर इनवर्स सीमन मीटर इनवर्स इनकी यूनिट हो जाएगी। देख, ये हो गया। अब एक चीज और ध्यान रखें यहाँ पे, ये तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस कंडक्टिविटी की बातें हो गई, ठीक है, इनकी बातें हो गई, यहाँ पे ध्यान रखें ये चीज, अब ये एल बाय जो है ये इसका भी एक स्पेशल रोल है यहाँ पे, विच इज नोन एज सेल कॉन्स्टेंट। ठीक है, तो सेल कॉन्स्टेंट किसे कहा जाएगा वो देखना थोड़ा सा, वॉट इज सेल कॉन्स्टेंट, ध्यान दें, इट इज इक्वल टू आपका लेंथ ऑफ द इलेक्ट्रोड्स। और डिस्टेंस बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स भी लिख सकते हैं हम, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा, लेंथ ऑफ इलेक्ट्रोड और डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड डिवाइड बाय क्रॉस सेक्शनल एरिया। क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, तो सेल कॉन्स्टेंट आपका क्या निकल के आएगा, सेल कॉन्स्टेंट। अब ये आप जब भी सेल यूज कर, वेन एवर वी आर यूजिंग द सेल, दिस एंटिटी विल रिमेन अनचेंज, बिकॉज इन द सेल, इन द पर्टिकुलर सेल, इन अ पर्टिकुलर सेल आपका इलेक्ट्रॉन सेम रहेंगे, यू आर नॉट गोइंग टू चेंज द इलेक्ट्रॉन अगेन एंड अगेन, ठीक है, इलेक्ट्रोड आपके सेम रहेंगे, इलेक्ट्रोड के बीच का डिस्टेंस आपका सेम रहेगा, ठीक है, ये एल सेम रहेगा, और आपका जो एरिया है
वो एरिया भी सेम रहेगा, तो आपका किसी भी गिवन सेल के लिए सेल कांस्टेंट की वैल्यू विल बी, तभी हमने क्या बोला है, सेल कांस्टेंट, ठीक है, सेल कांस्टेंट, इट विल रिमेन द सेम थ्रू आउट द चेंजेस, वॉट एवर केमिकल चेंजेस आर टेकिंग प्लेस, उनका क्रॉस सेक्शनल एरिया एंड द लेंथ बिटवीन इलेक्ट्रोड्स रिमेन अनचेंज. क्या हो जाएगा ये, एल बाय ए. तो यूनिट इन भाई साहब की क्या हो जाएगी, यूनिट विल बी मीटर अपॉन मीटर स्क्वेयर, तो क्या हो गई, मीटर इनवर्स, और हम बोल सकते हैं क्या हो जाएगी, सेंटीमीटर इनवर्स. सेल कांस्टेंट की यूनिट आपके क्या हो जाएंगे, मीटर इनवर्स और सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है, ध्यान दें. अब एक और चीज़ है, ये तो मैं पता चल गया सेल कांस्टेंट ये है, अब आप देखें, वी डिनोटेड बाय बी, स्मॉल बी लिख सकते हैं हम, बी इज इक्वल्स टू एल बाय ए, ठीक. अब ये अगर मैंने लिख दिया तो क्या आपको ये ध्यान है, कापा इज इक्वल्स टू वन अपॉन आर इंटू एल बाय ए, तो हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन आर इंटू, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, सेल कांस्टेंट. सेल कांस्टेंट आ गया आपका यहाँ, तो कप्पा इज इक्वल्स टू जी इंटू बी हो जाएगा, ठीक है, और वी कैन राइट इट लाइक दिस, बी इज इक्वल्स टू कप्पा इंटू आर, क्यों, क्योंकि जी को हम क्या लिख रहे हैं, वन अपॉन आर, ठीक है, जस्ट इट इज जस्ट अ टिक, बेकार से हम याद रख सकते हैं, बी इज इक्वल्स टू के कप्पा इंटू आर, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा ये ध्यान रखना है, इट इज इंपॉर्टेंट, क्लियर. अब एक चीज और देखें, जस्ट रिकॉल द थिंग कि हमने क्या बोला, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी इफ आई टॉक अबाउट, तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस आपकी क्या हो गई, स्पेसिफिक कंडक्टेंस इज द कंडक्टेंस ऑफ सॉल्यूशन, जहाँ पे, मतलब कहने का क्या मतलब है, अगर मैं कप्पा इज इक्वल्स टू वन अपॉन आर इंटू एल बाय ए लिखूँ, या फिर अगर दोनों को फिर से यूनिटी कर दिया जाए, 1 मीटर और 1 सेंटीमीटर, ठीक है, 1 सेंटीमीटर कर दें, तो क्या आपका ये हो जाएगा जी के इक्वल, करेक्ट. तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस इज द कंडक्टेंस आई एम राइटिंग दिस बिकॉज थियोरिटिकली क्वेश्चंस बन सकते हैं यहां से, ठीक है, वन लाइनर्स, इज द कंडक्टेंस ऑफ द सॉल्यूशन वेयर डिस्टेंस बिटवीन द इलेक्ट्रोड्स इज 1 मीटर एंड क्रॉस सेक्शनल, जो बोल सकते हैं इलेक्ट्रोड हैविंग क्रॉस सेक्शनल एरिया 1 मीटर स्क्वेयर, एंड द क्रॉस सेक्शनल एरिया ठीक है, तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस आपकी जो है उसकी आपका डेफिनेशन मैं बोल सकती हूँ, इट कैन बी अ डेफिनेशन लाइक दिस, करेक्ट. अब ये सारी तो हो गई हमारी थियोरी थियोरीज, ठीक है, कंडक्टेंस को डिनोट कैसे करेंगे या इनकी नेचर कैसी होती है एक बार वो देखेंगे, जस्ट सो वी हैव टू डिफरेंट वर्ड्स, डोंट गेट कन्फ्यूज बिटवीन कंडक्टेंस एंड कंडक्टिविटी. कंडक्टेंस इज जी, कंडक्टिविटी इज स्पेसिफिक कंडक्टेंस विच इज कपा. ओके, सो सी हियर, इफ आई टॉक अबाउट कंडक्टेंस नेचर,
कंडक्टेंस आपकी कैसी होती है? एडिटिव इन नेचर. और इफ आई टॉक अबाउट कंडक्टिविटी, जैसा आप एब्जॉर्बेंस में पढ़ते हैं कि वो कैसी होती है, मल्टीप्लिकेशनल होती है, तो यहाँ पे ये कैसी होती है, एडिटिव, मल्टीप्लिकेटिव उसकी नेचर है. सपोज इट इज जस्ट लाइक आई हैव अ सॉल्यूशन, और इस सॉल्यूशन में आपके बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ सॉल्यूट्स आर प्रेजेंट हैं. ठीक है, अगर हमारे इस सॉल्यूशन में सपोज एन आयन प्रेजेंट है, सपोज आई हैव एन आयन्स प्रेजेंट, एन नंबर ऑफ आयन्स, इफ आई हैव एन नंबर ऑफ आयन्स प्रेजेंट हियर, सो आई कैन राइट डाउन दैट अगर यहाँ पे कंडक्टेंस क्या है, जी, एंड दिस इज कप्पा. टोटल कंडक्टेंस इफ आई राइट फॉर दिस सॉल्यूशन, दिस इज द सॉल्यूशन, ठीक है, इन द सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, जी टोटल इज इक्वल्स टू कंडक्टेंस ऑफ फर्स्ट आयन, कंडक्टेंस ऑफ सेकेंड आयन, लाइक दिस कंडक्टेंस ऑफ एंथ आयन. ठीक है, तो इट इज एडिटिव इन नेचर. सिमिलरली इफ आई टॉक अबाउट द टोटल कंडक्टिविटी ऑफ द सॉल्यूशन, तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, जितने भी आपके आयन्स हैं उनकी बोल सकते हैं सेपरेट कंडक्टिविटी को इफ वी एड, देन वी गेट दी टोटल कंडक्टिविटी, एंथ आयन की कंडक्टिविटी. सो दीज आर बोथ एडिटिव इन नेचर. वी कैन राइट एडिटिव इन नेचर. ठीक है, दीज आर एडिटिव इन नेचर. क्लियर? चलिए, नाउ इफ आई मूव फर्दर, इक्विवेलेंट एंड मोलार कंडक्टिविटी इफ यू स्टडी, तो यहां पे देखेंगे इक्विवेलेंट मोलार कंडक्टेंस और मोलार कंडक्टिविटी इफ आई से ध्यान देंगे यहां पे. सबसे पहले मोलार देखना है. ओके, मोलार कंडक्टिविटी देख लेते हैं. मोलार कंडक्टिविटी इज द कंडक्टेंस ऑफ अ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन. ठीक है, तो ये मोलार कंडक्टिविटी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी आपकी क्या है, न्यूमेरिकल्स में हमें काम आएगी. ठीक है, तो यहाँ देखें, इट इज द कंडक्टेंस ऑफ अ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कंटेनिंग 1 मोल ऑफ डिजॉल्व सब्सटेंस व्हेन प्लेस्ड बिटवीन 2 पैरेलल इलेक्ट्रोड्स विच आर एट अ यूनिट डिस्टेंस अपार्ट. मतलब यूनिटी आ गई आपकी डिस्टेंस, एंड लार्ज इनफ टू कंटेन बिटवीन देम दी होल सॉल्यूशन. तो मोलार कंडक्टिविटी का सीधा सीधा मीनिंग, बेसिक मीनिंग क्या हो जाएगा, इट इज द कंडक्टेंस ऑफ द 1 मोल ऑफ द 1 मोल सॉल्यूशन. ठीक है, 1 मोल ऑफ एनी सब्सटेंस डिजॉल्व. ठीक है, 1 मोल ऑफ एनी सब्सटेंस डिजॉल्व मतलब सॉल्यूट का क्वांटिटी 1 मोल है, तो द कंडक्टेंस विल बी नोन एज द मोलार कंडक्टिविटी. ओके, क्या लिखा जाएगा, इसे डिनोट किया जाएगा इस तरीके से. ठीक है, और इसका फॉर्मूला आपका आता है दिस. अब यहाँ पे हमें फॉर्मूले ध्यान रखें, वाइट दी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन. अभी कॉन्सेंट्रेशन आपकी किस में होगी, ध्यान देंगे, ये फॉर्मूला है आपका मोलारिटी. यू हैव टू पे अटेंशन, मोलारिटी है तो हमने यहाँ पे 1000 से मल्टीप्लाई किया है. ध्यान देंगे, यूनिट्स, पे अटेंशन टू यूनिट्स. ठीक है, अगर आपको बेसिक फॉर्मूला इसका क्या है, बेसिक फॉर्मूला इसका ये है, डिवाइड बाय कॉन्सेंट्रेशन, एनी कॉन्सेंट्रेशन. अगर यहाँ पे मोलारिटी है एम, तो कप्पा इंटू 1000 डिवाइड बाय एम होगा. अगर कुछ और दिया है तो आपको देखना है कि इसकी यूनिट्स और इसकी यूनिट्स में जो सेम हम बोल सकते हैं एंटिटीज आ रही हैं, सेंटीमीटर है तो दोनों में सेंटीमीटर आना चाहिए, मीटर है तो दोनों में मीटर आना चाहिए. जैसे मोलारिटी में हमारा क्या होता है,
मोलारिटी का फॉर्मूला क्या होता है? मोल पर वॉल्यूम, करेक्ट? ठीक है, तो नंबर ऑफ मोल्स डिवाइड बाय वॉल्यूम, वॉल्यूम होगा तो मीटर क्यूब हो सकता है, वॉल्यूम होगा तो सेंटीमीटर क्यूब भी हो सकता है। अब इन कन्वर्जेंस की वजह से ही ऊपर थाउजेंड निकल के आता है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि इस फॉर्मूले को याद करने के बजाय, इस फॉर्मूले को याद करने के यू शुड रिमेंबर दिस फॉर्मूला, ठीक है? दिस फॉर्मूला इज मोर आई विल से एक्यूरेट देन द दिस वन, करेक्ट? ओके, चलिए ठीक है। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, इसको देखें, ठीक है? इट इज द कंडक्टेंस ऑफ अ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कंटेनिंग वन इक्विवेलेंट मास। ध्यान रखें वहां पे क्या था, ध्यान ना, यहाँ पे वन मोल था, यहाँ पे आपका क्या गया, हियर वी हैव, वी आर टेकिंग वन इक्विवेलेंट मास ऑफ डिजॉल्व सब्सटेंस व्हेन प्लेस टू पैरेलल इलेक्ट्रोड, इट इज द सेम कंडीशन विच आर एट अ यूनिट डिस्टेंस, दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, यूनिटी, एंड लार्ज इनफ टू कंटेन बिटवीन देम द होल सॉल्यूशन, करेक्ट? सो इट इज द सेम केस, जस्ट वेयर वी आर सीइंग द डिफरेंस, इंस्टीड ऑफ वन मोल ऑफ सब्सटेंस वी हैव वन इक्विवेलेंट मास ऑफ द सब्सटेंस डिजॉल्व इन द सॉल्यूशन, ठीक है? तो अब यहाँ पे डिफरेंसेस क्या आएंगे, देखें, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस आपका होता है, सेम है फॉर्मूला, सेम है, इंटू थाउजेंड डिवाइडेड बाय कॉन्सेंट्रेशन, बट अब ये कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे किस में आ गई, नॉर्मालिटी, क्योंकि जब भी हम इक्विवेलेंट की बात करते हैं तो आपका नॉर्मालिटी वाले जो हैं चीजें काम आती है, ठीक है? ध्यान रखें इस चीज का। अब इनमें डिफरेंस क्या है, मोलार और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी में डिफरेंस और रिलेशन, ये सब चीज हम देखते हैं, वी विल इसको हम एक एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है? विल टेक वन एग्जाम्पल, सपोज आई हैव कॉपर, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, इजी, ठीक है? कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, कॉपर टू प्लस, प्लस क्या आ जाएगा आपका, एसओ फोर टू माइनस, अपने अपने आयंस में क्या हो गया, डिजॉल्व हो गया, ब्रेक हो गया। अब आपको ध्यान क्या रखना है, कॉपर टू प्लस जो है इट विल टेक टू इलेक्ट्रॉन्स एंड इट विल कन्वर्ट इन टू कॉपर, ठीक है? तो टू इलेक्ट्रॉन्स जो है उनका ट्रांसफर यहाँ पे हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन्स हमारे काम में आएंगे पूरे सॉल्यूशन, पूरे प्रोसेस में। सपोज आई राइट वन मोल कॉपर सल्फेट, आई हैव टेकन वन मोल कॉपर सल्फेट, आई एम कंसिडरिंग पूरा का पूरा इट इज गेटिंग डिजॉल्व 100%, ठीक है, आयनाइजिंग 100%, तो वी विल गेट वन मोल ऑफ कॉपर टू प्लस आयन, ठीक है? फॉरगेट अबाउट सल्फेट्स, आई एम टॉकिंग अबाउट कॉपर, बिकॉज कॉपर इज गेटिंग डिपोजिटेड, मास से हमें किसके मास से मतलब है, कॉपर के, ठीक है? सो वन मोल कॉपर टू प्लस आयन मीन्स वी विल हैव 63.5 ग्राम्स ऑफ कॉपर टू प्लस आयन, बिकॉज मोलार मास ऑफ कॉपर इज 63.5, ठीक है? तो इससे जो हमें कंडक्टिविटी मिलने वाली है वो है हमारी मोलार कंडक्टेंस या मोलार कंडक्टिविटी। इज इट क्लियर? क्या है, वन मोल कॉपर सल्फेट से जो हमें मिल रही है वो होगी मोलार कंडक्टिविटी। इफ आई मूव टू द अदर साइड, लेट सपोज आई हैव टेकन वन इक्विवेलेंट ऑफ कॉपर सल्फेट, वन इक्विवेलेंट की अगर हम बात करेंगे तो वन इक्विवेलेंट का मास कितना आ जाएगा, इक्विवेलेंट का मास होगा 63.5 डिवाइडेड बाय 2, बिकॉज टू इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे क्या हो रहे हैं, ट्रांसफर हो रहे हैं, तो इसका मास कितना आएगा, 31.7 समथिंग 75 ग्राम्स ऑफ कॉपर टू प्लस।
सो वॉट इज द डिफरेंस, वन इक्विवेलेंट कॉपर अगर हम बात कर रहे हैं तो हमें कितना मिल रहा है, 31.75 ग्राम्स ऑफ आयन्स. इफ आई एम टेकिंग वन मोल देन आई एम गेटिंग 63.5 ग्राम्स ऑफ कॉपर आयन्स. ठीक है, तो डिफरेंस यहाँ से आता है, तो इससे जो हमें मिलेगी दैट विल बी नोन एज इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी या इक्विवेलेंट कंडक्टेंस. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ दीज. ठीक है, सो जस्ट टेक अ लुक एंड वी विल मूव फर्दर. चलिए, अब हमने यहाँ पे दोनों चीजें देख ली, बट वी हैवन टॉक्ड अबाउट द यूनिट्स ऑफ दीज थिंग्स. ठीक है, इफ आई टॉक अबाउट यूनिट्स, इनकी यूनिट्स के बारे में हम बातें कर रहे हैं, तो देखें क्या कहा जाएगा. कॉन्सेंट्रेशन लिया था हमने विच इज एम मोलारिटी. ठीक है, तो लिख सकते हैं हम, इट इज वेरी इजी. क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसके ये तो न्यूमेरिकल वैल्यू है, इसकी कोई यूनिट, इट इज यूनिट लेस. कप्पा का यूनिट हमारा क्या था, सीमन मीटर इनवर्स, और वी कैन से सीमन सेंटीमीटर इनवर्स. फर्स्ट हम लेते हैं मीटर इनवर्स. कॉन्सेंट्रेशन का यूनिट क्या हो जाता है, मोल पर लीटर. ठीक है, कप्पा इज नथिंग बट सीमन मीटर इनवर्स और सीमन सेंटीमीटर इनवर्स, और यहाँ पे मोलारिटी की यूनिट आपकी क्या आ जाएगी, मोल डिवाइड बाय लीटर, मोल डिवाइड बाय वॉल्यूम. ओके, तो ये क्या हो गया, देखें हम यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या आ रहा है, देखो लीटर इनवर्स आ रहा है. ठीक है, अब इसी से हमको सीखना है कि या तो ये क्या हो जाएगा, सीमन मीटर इनवर्स मोलार इनवर्स, ये हो जाएगी यूनिट, या फिर हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, देखें सीमन मीटर इनवर्स अपॉन मोल इनटू, बताएं 1 लीटर इज इक्वल्स टू 1 मीटर क्यूब इज इक्वल्स टू 1000 लीटर होता है. ये वाली चीज़ें हम थोड़ी सी ध्यान रखनी पड़ेगी, वी हैव टू रिमेम्बर दीज थिंग्स. 1 मीटर क्यूब इज इक्वल्स टू 1000 लीटर, सो 1 लीटर इज नथिंग बट 10^-3 m³. नाउ लीटर इनवर्स है, तो 1 लीटर इनवर्स आपका क्या हो जाएगा, 10^-3 m³ इनवर्स. ठीक है, तो यहाँ देखें, यहाँ पे आ जाएगा 10^-3 m दिस. सो वैल्यू, अब न्यूमेरिकल वैल्यू को छोड़ दें अभी हम, अगर इफ़ यू टॉक अबाउट दी यूनिट्स ओनली, न्यूमेरिकल वैल्यू इफ़ वी फॉरगेट, तो ये यहाँ से कैंसिल आउट होगा -2, तो आपकी यूनिट क्या हो जाएगी, सीमन मोल इनवर्स मीटर पावर -2. तो बेसिकली ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ये वाला, या फिर अगर हम देखें सेम चीज़ हम किस में भी कर सकते हैं, सेंटीमीटर सेंटीमीटर इनवर्स में भी कन्वर्जन हो सकता है. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, मोल इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स. ओके, ये तो ऊपर चले जाएगा ना, मीटर स्क्वायर हो जाएगा +2, सेंटीमीटर स्क्वायर. ठीक है, तो आपकी यूनिट क्या आएंगी यहाँ पे, सीमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल, ऐसा लिख दे, सीमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल और सीमन मीटर स्क्वायर पर मोल. ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है इसके लिए, मोलार कंडक्टेंस या मोलार कंडक्टिविटी की. नाउ इफ आई टॉक अबाउट दी इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, देखें इक्विवेलेंट कंडक्टेंस को देखते हैं. ओके, जस्ट अ मिनट. इफ आई टॉक अबाउट इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, इट इज कप्पा अपॉन सी. अब यहाँ पे क्या आ जाती है, नॉर्मालिटी. ठीक है, अब नॉर्मालिटी की यूनिट लिखनी पड़ेगी हमें, तो क्या हो जाएगा, ये नॉर्मालिटी सिमिलर टाइप से अगर आप लिखेंगे तो आपका सीमन सेंटीमीटर स्क्वायर ग्राम इक्विवेलेंट इनवर्स आएगा. इट इज द सेम प्रोसेस एज द मोलारिटी वन,
या फिर आपका क्या आ जाएगा, इसको हम क्या लिखेंगे, सीमेंस सेंटीमीटर स्क्वायर ग्राम इक्विवेलेंट इनवर्स ये लिख देंगे, या फिर हम लिखेंगे सीमेंस मीटर स्क्वायर ग्राम इक्विवेलेंट इनवर्स। सो अगर हम बात करें इक्विवेलेंट की, तो आपका ये दोनों यूनिट्स निकल के आएंगे, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब ध्यान रखना, सीमन को हमने क्या लिखा था, ओम इनवर्स, तो ये भी याद रखना, ऐसा भी वो पूछ ले अगर आपसे, तो ओम इनवर्स वाला फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है। सपोज ओम इनवर्स मीटर स्क्वायर ग्राम इक्विवेलेंट इनवर्स, ठीक है। तो फेर बदल करना, दोनों में चेंजेस करना, वी नीड टू नो ऑल दैट, क्लियर। नाउ लास्ट थिंग विच इज रिमेनिंग हियर इज दी रिलेशन बिटवीन दीज टू, ठीक है। रिलेशन बिटवीन, क्या कहेंगे हम, रिलेशन बिटवीन क्या आ जाएगी आपकी, मोलार कंडक्टेंस एंड इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, ठीक है। क्या रिलेशन होता है वो देखो, यहाँ पे देखें, ये हमने लिखा था अपॉन एम, ठीक है, और इसको हमने लिखा था नॉर्मालिटी, ठीक है। बोथ हैव कॉन्सेंट्रेशन टर्म, वन इज नॉर्मालिटी, वन इज मोलारिटी। वी डोंट नीड टू डू टू मच थिंग्स हियर, इट इज वेरी सिंपल, हमने पहले भी पढ़ा है। डिवाइड कर दो दोनों को, क्या वैल्यू आएगी, कप्पा इंटू 1000 कट जाएगा, क्या क्या बचेगा, एन बाई एम बचेगा केवल, भाई इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और आपका एम नीचे था, एन ऊपर था, तो एन ऊपर रह जाएगा, यहाँ पे देखें, ठीक है। अब आपको ये भी पता है नॉर्मालिटी अपॉन मोरालिटी, भाई एन और एम ध्यान रखना, दिस इज नथिंग बट नॉर्मालिटी एंड दिस इज नथिंग बट मोलारिटी, ओके। सो ये हो जाएगा यहाँ पे। अब हमें पता है नॉर्मालिटी इज इक्वल्स टू मोलारिटी इंटू एक्स फैक्टर होता है, ठीक है। हमें पता है नॉर्मालिटी इज नथिंग बट इक्वल टू मोलारिटी इंटू एक्स फैक्टर या एन फैक्टर, जो भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये वैल्यू आ जाएगी, कैंसिल आउट होगा चीज़ें, तो आपका फाइनल क्या आएगा, दिस इज इक्विवेलेंट इंटू एक्स फैक्टर। बहुत इजी है, जैसे नॉर्मालिटी एंड मोलारिटी में रिलेशन है, सेम रिलेशन विल कम फ्रॉम हियर, मोलार कंडक्टिविटी इज इक्वल्स टू इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी इंटू एक्स फैक्टर, क्लियर। सो वी विल गेट दीज थिंग्स हियर। अब ये एक्स फैक्टर कुछ भी हो सकता है, जैसे एग्जाम्पल अगर मैं लूँ आपको, इफ आई टेक द एग्जाम्पल, एग्जाम्पल इफ आई टेक द एक्स फैक्टर के लिए, सपोज आई हैव टेकन एच सी एल, एच सी एल इज द सॉल्यूशन, हम बोल देंगे एच सी एल का सॉल्यूशन अगर हम एज इलेक्ट्रोलाइट यूज कर रहे हैं, इट विल ब्रेक इन टू दीज टू आयन्स, ठीक है। तो कितने आयन यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है, ये वन, तो हमारा जो एक्स फैक्टर होगा उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, वन। सपोज आई हैव टेकन एच एन ओ थ्री, हाउ मेनी आयन्स, इट विल प्रोवाइड वन एन ओ थ्री माइनस एंड वन एच प्लस, तो एक्स फैक्टर विल बी वन। सपोज आई हैव टेकन कैल्शियम क्लोराइड, तो इट विल ब्रेक इन टू कैल्शियम टू प्लस एंड ट्वाइस ऑफ सी एल माइनस। नाउ इट इज एक्स फैक्टर इज नथिंग बट द अमाउंट ऑफ चार्ज दे आर प्रोवाइडिंग, अमाउंट ऑफ चार्ज जो कि ये हमें प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक ही है, यहाँ पे देखोगे आप तो हमें मिलेगा प्लस टू चार्ज और माइनस टू चार्ज, तो यहाँ पे एक्स फैक्टर की वैल्यू क्या आ जाएगी, दो। तो इन बस ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, दीज आर वेरी स्मॉल थिंग्स जो कि वहाँ पे स्किप हो जाती हैं एंड हमारी चीज़ों में गड़बड़ हो जाती है। सो वी कैन टेक अनदर एग्जाम्पल, सपोज आई हैव टेकन एल्यूमिनियम फॉस्फेट, इट विल कन्वर्ट टू ए एल थ्री प्लस
एंड फॉस्फेट, तो यहाँ पे एक्स फैक्टर आपका फिर क्या जाएगा, तीन। कैल्शियम फ्लोराइड ले लो, Ca3PO4 होल ट्वाइस, सो नाउ वी विल गेट 3Ca2+ प्लस ट्वाइस ऑफ फॉस्फेट। तो यहाँ पे हमारे पास अब टोटल चार्ज कितना आ रहा है, 3 × 2, यहाँ पे आपका एक्स फैक्टर आएगा 6। ओके, सो विल स्टॉप दिस हियर। इस सेशन में जो हमने देखी चीज़ें वो क्या क्या थे, हमने देखे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल टाइप्स देखे उसके, ठीक है, एंड देन नेक्स्ट वी हैव डन दी रेजिस्टेंस, ओम्स लॉ, कंडक्टेंस, टाइप ऑफ कंडक्टेंस आपके कितने हो सकते हैं, ठीक है, व्हाट आर द फॉर्मूलाज, व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज ऑफ द फॉर्मूलाज दैट कैन हैपन हियर, एंड वी हैव सीन दी डिफरेंट टाइप ऑफ यूनिट्स, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स, दे ही आस्क द यूनिट्स इन द एग्जाम, ध्यान रखें यूनिट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट हियर। ओके, सो लेट्स एंड दिस ईयर, चलिए, थैंक यू एवरीवन, थैंक्स फॉर वॉचिंग।